See, today we are going to learn something very interesting and very like important, you can say. We are going to perform, like whenever you are having this digital circuits or digital electronics practical in hardware, you used to perform the same kind of feeling. Today you are going to get when you are going to perform. Am I audible? Yes, sir. Okay, fine. So I was saying ki, today we are going to see this new platform, that is DLTSim. It is virtual trainer kit. Like this. When you are doing it for first time, you have to like log in and some of that kind of stuff. But I have already been logged. So like if I log out, see, I log out. Now I will, so this is the that home page. Here I'm going to log in. If I'm doing it for first time, the new user register here. I've already done that. So I have got the email ID registered with the password also I am having. So I'm going to do the login. Now once I log in, so this kind of platform you can see over here. Now I'll make you understand how it works. So this side, you can see my cursor, this side it's input buttons. So you can see all 0 to 15. So total 16 input buttons are there. Are you able to see this? Yes, sir. Okay, fine. Okay, fine. And then output side is there. VCC is there. Then ground is there. Then power and many other things like add IC, remove connections and all that. So that name itself indicate what it is. We will see one small experiment first so that you get aware with this platform, and then we will move toward the practical which is given in our syllabus. So let's take an experiment to implement NAND gate, or you can take any other also. So here I'm going to click on add IC. Here it is asking to click tap on IC base in which IC should be added. See, I've kept this video on recording mode. Later on, I'm going to upload it on my YouTube channel, and I'm going to share you with the link of that in subsequent lecture or in practical, right? So, or I will put that on my Google Classroom, the link, so that you can refer from there. Click and tap or tab on IC base in which IC should be added. So suppose I want to insert IC over here. So I will click over here. You can see number of ICs are available over here. So I'll click on that. Sorry. And later on I can perform. So like I want to perform for AND gate. So 7408. Click kiya and add IC kiya. So yahan pe 74LS08 aa gaya. So this is the IC name of 7408 is the name of IC for AND gate. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So 14 pin IC is there. If you see the, actually I remember the data sheet of AND gate, but still. So this is the this is the rather than searching for data sheet, I would say we should search for pin diagram. This is the pin diagram of 7408 IC.
this you can see. 7 is ground, 14 is VCC. So what I'm going to do, here it's ground, here it's VCC. So I'm going to connect this 7th pin with the ground, and 14th, with this 14th pin is VCC. I get you should not have confusion in ki 20 pin ko kaise 14 pin consider kiya hai. Is jo IC ka slot hai usme 20 pin hai, but hamara jo IC hai usme 14 pin nahi hai. To 7 ke baad ye jo hoga ye 8 count hoga, ye 9 count hoga, ye 10, ye 11, ye 12, ye 13, ye 14, kyunki ye jo IC insert kiya usme 14 pin nahi hai. To 7 is side hai aur 7 is side hai. To by default yahan 7 ka directly 8 aa jayega, 9 10 11 12 13 14. ठीक है, तो इस हिसाब से ये वीसीसी और सॉरी ग्राउंड एंड वीसीसी कनेक्ट कर दिया, ग्राउंड एंड वीसीसी कनेक्ट कर दिया हम लोगों ने. अभी क्या बोला है, ए वन एंड बी वन मतलब ये दोनों इनपुट है एंड वाई वन आउटपुट. तो फर्स्ट पिन सेकंड पिन इनपुट, थर्ड पिन जो आउटपुट है. And second pin input, third pin is output. ठीक है, third pin output है. ठीक है, तो क्या करना है, अभी हमारा कनेक्शन हो गया. तो ये एंड गेट का आईसी है 7408. इसको मैं पावर ऑन करता हूँ, पावर ऑन करना मत भूलना, इट इज इम्पोर्टेंट. पावर ऑन किया, अभी एंड गेट कैसे वर्क करता है, अभी ये दोनों 00 पे है. तो 00 पे एंड गेट में क्या आता है, हमें आउटपुट में 0 ही आता है. ठीक है, फिर 01, 01 में क्या आता है, 0 ही आता है आउटपुट पे एंड गेट में. फिर 10, 10 पे 0 ही आता है, 11 पे 1 आता है, 11 पे 1 आता है. तो दिस इज वेरिफिकेशन ऑफ एंड गेट. समझ में आया क्या, कैसे किया ये मैंने? हेलो सर, समझ में आया क्या? सिंपल सा था, इसमें मैंने कौन है ये, इसमें मैंने आईसी इंसर्ट की और ये पिन डायग्राम के हिसाब से, दिस इज द पिन डायग्राम ऑफ 7408 दैट इज एंड गेट. तो उसमें स्टार्टिंग में दो पिन इनपुट है और एक आउटपुट है, 7th ग्राउंड है एंड 14th वीसीसी है. बाकी के एक 7408 के अंदर, एक 7408 के अंदर चार एंड गेट होते हैं, बट हम लोगों ने एक ही एंड गेट देखना है. तो इनपुट टू, इनपुट इनपुट वन, इनपुट टू, आउटपुट, इनपुट वन, इनपुट टू, आउटपुट, इनपुट वन, इनपुट टू, आउटपुट. ठीक है, 7408. ठीक है, तो इस वजह से वर्क करता है. अभी मैं क्या करता हूँ, हमारे सिलेबस में मल्टीप्लेक्सर है और उसका एक एग्जांपल लेके भी उसको इम्प्लीमेंट करना है. तो मैं क्या करता हूँ, नेक्स्ट इस पहले इसको सेव कर लेता हूँ, इस सर्किट को. क्या बोल रहे सर? हाँ सर, हाँ सर, आप एक काम करो, मैं जा रहा यूनिवर्सिटी, एक सेकंड. नहीं,
ओके फाइन. सो हेलो एम आई ऑडिबल? यस सर. यस सर. यस सर. सो आई वाज सेइंग कि दिस स्मॉल एग्जांपल आई टुक of just AND gate. Now I will show you a multiplexer, how to design or implement multiplexer using integrated circuit. Now can anybody tell me the name of IC which is used for multiplexer? Anyone? IC name for multiplexer? 7413. सेवन फोर वन फाइव वन. सेवन फोर वन फाइव वन इज द नेम ऑफ आईसी फॉर मल्टीप्लेक्सर. तो हम लोग क्या करेंगे, so can you see this IC? Yes sir. So this IC 74151 is for 16 pin IC. जो हमारा अभी देखा हम लोगों ने वो IC जो था वो AND gate का IC था, वो 14 pin IC है. तो 74151 जो IC है वो एक multiplexer IC है और इसमें 16 pin होते हैं. तो ये IC पहले हम लोग सर्च कर लेंगे और जैसे यहाँ पे कनेक्शन बोला हुआ है जिस हिसाब से जो पिन अलॉटेड है उसके हिसाब से हम लोग कनेक्शन करेंगे. तो अभी मैंने नया ये ले लिया है, मतलब जैसे ही मैंने वहां से गया तो आपको मालूम पड़ा कैसे लिया मैंने. देखो यहाँ पे था, यहाँ से मैं ट्रेनर किट में गया हूँ. ट्रेनर किट के बाद तो ये वाले पे अभी हम लोग 74151 ले लेते हैं. तो यहाँ पे मैं ऐड आईसी करूंगा और ऐड आईसी करने क्या वाला क्लिक टैप टू आईसी बेस इन विच द आईसी शुड बी एडेड. तो मैं इस पे ऐड करता हूँ. मैं जब मैं इस पे ऐड करूंगा तो यहाँ पे एक ट्विस्ट ऐसा है कि जब आप अगर जनरली इस साइट पे आते हो DELD सिम पे तो आपको खाली बेसिक आईसीज मिलते हैं, मतलब एंड और नॉट ये सारे मिलेंगे. बट मेरे इसमें आप ये सारे देख सकते हो इसमें कि मल्टीप्लेक्सर का आईसी भी अवेलेबल है. मल्टीप्लेक्सर का आईसी भी अवेलेबल है. तो मल्टीप्लेक्सर का आईसी जो अवेलेबल है तो हम लोग क्या करेंगे, इस पे क्लिक करेंगे और ऐड करेंगे. लेकिन ये जो बाकी आपको दिख रहे लाइक काउंटर्स एंड वगैरह वगैरह कंपैरेटर्स एंड जो भी है इन सभी को ऐड करने के लिए मुझे 129 रुपीज पे करने पड़े. तो आई गेस आप लोग भी उतना अफोर्ड कर सकते हो. इनकेस आप लोग अफोर्ड नहीं कर सकते तो जैसे कि 5 के ग्रुप में, 10 के ग्रुप में या 2 के ग्रुप में जो भी आपको लगता है, एक जन को ही परचेस करो
जैसे कि सपोज मैं बता रहा हूँ एग्जाम्पल के लिए कि 10 स्टूडेंट ने मिलके 129 रुपीज, मतलब 10 10 रुपीज या 12 रुपीज एक पे पड़ेगा, ले लिया, उसके बाद एक टाइम में एक बंदा कर लेगा, फिर नेक्स्ट डे कोई कर लेगा, या एट अ टाइम आप लॉग इन करो और आप परफॉर्म करते रहो, ऐसा समझ में आ रहा है क्या? तो वो तो भी पॉसिबल है, वो किसी एक केस पे भी आप जाके कर सकते हो उसमें, ठीक है? तो वो 129 रुपीज देने के बाद ये सारे सारे आईसीज जो है ये आ गए हैं हमारे पास। तो मल्टीप्लेक्सर का आईसी 74151 जो है वो यहाँ पे आ गया है। तो यहाँ पे देखो ये 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16, तो 16 है, तो 16 पिन हो गए, यहां तक 8 है, यहां से 9 10 11 12 13 14 15 16। ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ, पहले ग्राउंड और बीसीसी कर देता हूँ। क्या करना है, यहाँ से जस्ट क्लिक करना है, मैं क्या कर रहा हूँ, व्हाट आई एम डूइंग इज जस्ट क्लिक ओवर देयर एंड कनेक्टिंग इट टू ग्राउंड, मतलब ये ऊपर वाले पिन पे ऐसा छोड़ दो, उसको अपने आप कनेक्ट हो जाता है वो। विद दिस इज बीसीसी, आई कैन पुट इट ओवर देयर एंड जस्ट ड्रॉप ड्रॉप ड्रैग एंड ड्रॉप, दैट्स इट। सो नॉट ड्रैग एंड ड्रॉप, स्ट्रेच इट एंड ड्रॉप, दैट्स इट। अभी ये दोनों पिन हो गए यहाँ पे, मल्टीप्लेक्सर का आईसी देखते जाओ, कनेक्ट करते जाओ। अभी ये जो है ये इनपुट है, 1 2 3 4 जो इनपुट है, तो ये D0 D1 D2 D3, तो हम सिक्वेंशियली लगाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो ये नॉट 1 2 3 4 ऐसा दिया हुआ है। तो मैं क्या करता हूँ, डी नॉट कौन सा है हमारा, सो फोर्थ पिन इज डी नॉट, तो डी नॉट। ये D1, D2, ये D3, ये D4, D5, D6, D7, मतलब VCC के आगे पिन D4, D5, D6, D7 है। तो VCC के आगे वाले पिन जो है वो D4, D5, D6, D7, D7. बाद में सेलेक्ट लाइंस है, सेलेक्ट लाइन मतलब S0, S1, S2। तो ये जो है 9, 10, 11, तो ये S2 है। तो मैं क्या करता हूँ, ये दो तीन पिन छोड़ के यहाँ पे रखता हूँ मैं। ये S2 हो गया, ये S1 हो गया, ओके, नाउ इज इट आई एम ऑडिबल? यस सर। तो ये S0, S1, S2, तो ये क्या है, S0 ऊपर है, सॉरी S2 नीचे है, तो S2 नीचे है मतलब बराबर है S1 S0, मतलब ऐसे स्टार्ट होता है ये LMS जो होता है, सॉरी
और सिग्निफिकेंट बिट LSB जो होता है वो लेफ्ट में होता है एंड MSB जो होता है वो राइट में होता है। फाइव, ये फाइव एंड सिक्स आउटपुट है, फाइव जो है एक्चुअल आउटपुट है एंड सिक्स जो है वो कॉम्प्लीमेंट्री आउटपुट है। वो इसलिए दिया हुआ है कि बाय चांस ये बार बार जीरो रहता है तो हमें मालूम नहीं, किट ऑफ भी रहा तो भी ये जीरो दिखाएगा। तो ये इसके यहाँ पे डिनोट को मैंने जीरो किया हुआ है उसका आउटपुट दिखा रहा है, किट बंद है उसके वजह से। इसलिए जब ये जीरो रहेगा तो बाई डिफॉल्ट ये कॉम्प्लीमेंट्री आउटपुट जो है वो वन हो जाता है। यहाँ पे देख सकते हो आप पिन में फिफ्थ पिन जो है वाई है और सिक्स पिन जो है वो वाई कॉम्प्लीमेंट है, ठीक है। तो ये जब भी जीरो होगा तो ये वन हो जाएगा, इससे आपको समझ में आएगा कि एक्चुअल में वाई जो है हमारा आउटपुट जो है वो जीरो है, ठीक है। सेवेंथ पिन जो है दैट इज योर इनेबल पिन, तो इनेबल पिन जो है वो एक्टिव लो है। एक्टिव लो का मतलब क्या था बताता हूँ मैं आपको। सेवेंथ पिन इज इनेबल पिन मीन्स व्हाट, हमेशा इसको जीरो जब देंगे तब ये इस आईसी जो होगी वो वर्क करेगा, ठीक है। इसको बोलते हैं हम लोग इनेबल कैस्केडिंग, मतलब वो अलाउ करता है इसको वर्क करने के लिए जब ये एक्टिव होता है। और ये पिन एक्टिव कब होगा, जब इसको जीरो देंगे। जब ये जीरो देंगे तो जीरो कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, वन होता है, तो इसको पिन को वन जाएगा। जैसे इसको वन जाएगा तो बाकी ऑपरेशन ये परफॉर्म इस आईसी के हम लोग कर सकते हैं, इसको परफॉर्म कर सकते हैं, ठीक है। नाउ द थिंग इज लाइक अभी किट को ऑन करेंगे हम लोग, बाकी सारे पिन तो हो गए। व्हाट इज दिस 14 एंड 15, लेट मी चेक। मतलब 14 15 क्या है, एक सेकेंड ना। ओके ओके, ये कनेक्शन उल्टा लग गया। सॉरी, रिमूव कनेक्शन करना था। तो ये रिमूव कनेक्शन, ये जो तीन है एस टू, क्या हुआ, समबडी इज हैविंग ए सचिन कुमावत, क्या है? सॉरी सर, बाय मिस्टेक यू। तो ऐसा है ये, ठीक है। तो ये हो गया एस टू एस वन एस नॉट, अभी ये सेलेक्ट लाइन है, ये S2 S1 S0 है और बाकी के ये इनपुट है, तो इसको ऑन करेंगे हम लोग। अभी क्या करना है, ये हो गया। अभी देखो ये सेलेक्ट लाइन है, तो फिलहाल क्या है यहाँ पे 000, ये सेलेक्ट लाइन है। 10, 11 और 12 को मैंने सेलेक्ट लाइन से कनेक्ट किया हुआ है, S2, S1, S0, अभी ये तीनों 000 है। तो क्या हो रहा है ये, when it is 000 at that time at output, this is our 15th pin is output, this one, this is output side, so this is output, so D0 should reach over here at the output, D0, तो D0 क्या है हमारा 0 है। अगर मैं D0 को 1 करता हूँ तो अभी देखो वहाँ 15th pin जो output का वो 1 हो जाना चाहिए। देखो ये वन हो गया क्योंकि डी नॉट का जो है वो वहां पे पहुंचा है, डी नॉट इनपुट जो है वो आउटपुट पे पहुंचा है, ठीक है। अभी देखो अगर मैंने 001 किया और मैंने डी नॉट को, अभी अभी ये आउटपुट जीरो है, क्यों, क्योंकि ये आउटपुट डी वन वाला आउटपुट जा रहा है वहां पे। अगर मैंने डी नॉट को वन किया तो डी वन वाला, डी नॉट नहीं जा रहा है यहाँ पे, डी वन को वन किया तो डी वन जा रहा है यहाँ पे, ठीक है। ये थ्री, अभी 011 हो गया, 011 मतलब थ्री, डी टू डी थ्री, डी थ्री जब यहां पे गया तो यहां पे हो गया,
इस वजह से हुआ है वो। तो आपको अगर 7 पहुंचाना है वहां पे, 7 मतलब ये वाला पिन जो है, ओके फाइन, 7 मतलब ये वाला, तो D7 मतलब ये, तो इसको मैंने अभी 1 किया तो ये वाला 1 यहाँ पे गया ऐसा। तो मल्टीप्लेक्सर का होता क्या है कि सेलेक्ट लाइन के हिसाब से इनपुट जो होगा वो आउटपुट पे जाएगा, दैट इज मल्टीप्लेक्सर। तो 74151 इज अ नेम ऑफ आईसी फॉर मल्टीप्लेक्सर, ठीक है, हैव यू अंडरस्टूड दिस? Yes, sir. It's simple. Now, what we are going to do is we'll take an example of multiplexer to understand the concept in better way. So, digital circuit का mux का ये लेते हैं, चलो. तो अभी एक एग्जांपल लेंगे हम लोग, उसके थ्रू समझने की कोशिश करेंगे। चलो ये एग्जांपल लेते हैं, इंप्लीमेंट द एक्सप्रेशन यूजिंग 8:1 मल्टीप्लेक्सर। ये मालूम है आपको एग्जांपल, देखा है कभी पहले? हाउ मेनी ऑफ यू हैव सीन दिस एग्जांपल बिफोर? एनीवन? आई एम एक्सपेक्टिंग एटलीस्ट वन और टू ऑफ यू हैव माइट हैव सीन दिस एग्जांपल। गुड आफ्टरनून सिद्धार्थ, क्या है? ये क्लास में मैंने बताया था ये न्यूमेरिकल, आपको ये न्यूमेरिकल हमें प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करना है। इंप्लीमेंट द एक्सप्रेशन यूजिंग 8:1 मल्टीप्लेक्सर। सो एफ ऑफ ए बी सी डी इज इक्वल टू सिग्मा एम 0, 2, 3, 6, 8, 9, 12, 14। सिग्मा एम 0, 2, 3, 6, 8, 9, 12, 14।
एग्जाम्पल दिख रहा है क्या आप लोगों को? यस सर, यस सर। क्या है ये? तो इसके अंदर देखो एग्जाम्पल में क्या बोला है कि इस इक्वेशन को 8:1 मल्टीप्लेक्सर से इंप्लीमेंट करना है। 8:1 मल्टीप्लेक्सर से इंप्लीमेंट करने के लिए बोला, मतलब कैसे इंप्लीमेंट करेंगे? 74151 के थ्रू इंप्लीमेंट करना है हमें, ठीक है। तो इसके अंदर सिग्मा एम 0, 2, 3, 6, 8, 9, 12, 14 है। तो ऑब्वियसली बात है ये 0 to 15 मतलब 16 इनपुट्स है इसके अंदर। मतलब अगर 16:1 मल्टीप्लेक्सर बोला होता तो हम लोगों ने इंप्लीमेंट कर दिया होता था, बट ये 8:1 से बोला हुआ था। हमें ऐसा टेबल ड्रॉ करने का, ये टेबल ड्रॉ करना आता है आपको? कैसे ड्रॉ किया मालूम है ये टेबल? एनीवन ऑफ यू नो हाउ टू ड्रॉ दिस टेबल? हेलो। यस सर। यस सर। कैसे इसमें क्या करते हैं, जब कोई इस टाइप की इक्वेशन गिवन हो और छोटा मल्टीप्लेक्सर से उस बड़े इक्वेशन को डिजाइन करना हो, तो हम लोग ऐसा करते हैं कि वो जो भी इनपुट होता है उसके वो लिख देते हैं। ऐसे 8:1 में 8 इनपुट होंगे, D0 से D7 तक। A कॉम्प्लीमेंट A 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15। तो ये जो है, इस वजह से फिर जो जो सर्कल होते हैं पिन, डबल सर्कल है तो वन डालेंगे वहां पे, मतलब D0 1 से कनेक्ट होगा। अगर सिंगल सर्कल है तो ए के सामने है कि ए कॉम्प्लीमेंट के सामने है, वो आप लिख देंगे। जैसे कि D1 के नीचे जो सर्कल है वो ए के सामने वाला है, तो यहाँ पे ए, तो D1 ए से कनेक्ट होगा। वैसे ही यहाँ पे D3 जो है वो ए बार के सामने का सर्कल है, तो ए बार। तो इस वजह से फिर ये ड्रॉ किया। 8:1 मल्टीप्लेक्सर है तो D0 जो है वो 1 से कनेक्ट होगा, D1 जो है वो A से कनेक्ट होगा, D2 जो है A कॉम्प्लीमेंट से कनेक्ट होगा। D2, D3 जो है A कॉम्प्लीमेंट से कनेक्ट होगा, D4 जो होगा वो A से कनेक्ट होगा, D5 जो होगा वो 0 से कनेक्ट होगा, D6 जो होगा 1 से कनेक्ट होगा, D7 से जो होगा वो 0 से कनेक्ट होगा। D7 जो है वो 0 से कनेक्ट होगा, ठीक है। तो इस वजह से BCD, तो A और जो A से बोला है तो वहां पे A और ये। तो एक चीज ध्यान देनी है आपको, ये सर्किट अभी हमें इंप्लीमेंट करना है इस इक्वेशन के लिए। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज, कैन एनीबॉडी टेल मी हाउ मेनी ICs विल बी रिक्वायर्ड टू इंप्लीमेंट दिस सर्किट एंड विच आर दोज ICs? तो उसके लिए भी एक आईसी लगेगा हमें यहाँ पे, तो दो आईसी लगेंगे। तो हम लोग क्या करेंगे, एक नॉट गेट का आईसी जो होता है वो भी ले लेंगे और एक 7451 वाला आईसी भी ले लेंगे। तो मैं इंप्लीमेंट करता हूं यहाँ पे, आप देखते जाओ। तो अभी मुझे 74151 का भी मुझे लगेगा साइड बाय साइड, ये कनेक्शन देखने के लिए ये भी लगेगा, और 7415 ये जो है वो भी लगेगा मुझे। मैं अभी नेक्स्ट ले लेता हूं। मैं अभी यहां पे एक इन्वर्टिंग गेट है, हेक्स इन्वर्टिंग गेट, मतलब ये नॉट गेट हो गया। यहां पे 74
04 is the example is the IC name for NOT gate. तो सेवेंथ पिन जो हो गई 14 पिन आईसी है, सेवेंथ पिन जो है वो ग्राउंड को गया एंड ये जो है वो 14 पिन को जो है वो वीसीसी को गया. ठीक है, फर्स्ट पिन जो है वो जाता है इनपुट को, नॉट गेट का ये है मैं दिखाता हूँ आपको, और सेकंड पिन जो जाता है वो आउटपुट को जाता है. ठीक है, मैं आपको पहले इस आईसी का 740 कौन सा है वो 04 7404 का मैं ये देखो. तो नहीं ये 7408 है, तो 1 2 3 4 5 6 9 8 11 10 ये. तो ये अगर आप देखो 7 ग्राउंड रहता है, 14 वीसीसी रहता है, फर्स्ट इनपुट दिया नॉट गेट को, सेकंड पे आउटपुट मिला, थर्ड इनपुट दिया नॉट गेट को, फोर्थ पे आउटपुट मिला. तो ऐसे एक 7404 के अंदर 6 नॉट गेट रहते हैं. ठीक है, फिलहाल हमें खाली इसका फंक्शन देखना है, तो हम लोग एक एक के इधर भी इनपुट देख के दूसरे को आउटपुट देख के देख सकते हैं, हमें 6 की 6 की जरूरत नहीं है. बट अगर कहीं पे 6 नॉट गेट कनेक्टेड होगा तो उसके लिए 6 7404 लेने की जरूरत नहीं है, 1 7404 से 6 नॉट गेट इंप्लीमेंट हो सकते हैं. ठीक है, तो अभी मैं क्या कर रहा हूँ इसका मुझे अगर चेक करना है, तो आप देखो यहाँ पे मैं पावर देता हूँ इसको, अभी यहाँ पे 0 दिया हुआ है इनपुट पे, तो आउटपुट पे मुझे 1 मिला है. अगर मैं 1 दूंगा तो 0 मिलेगा, 0 दिया तो 1 मिले, दैट इज नॉट गेट. ठीक है, ये इंप्लीमेंट हो गया. अभी मैं क्या करता हूँ इस कनेक्शंस को निकाल देता हूँ मैं, ठीक है. अभी मल्टीप्लेक्सर का आईसी ले लेंगे, तो ये जो है तो इसमें 8 और ये 16, तो 8 जो है वो ग्राउंड होता है, तो यहीं से डायरेक्टली कनेक्ट कर देने का उसको, और ये जो होता है वीसीसी होता है यहां कनेक्ट कर देने का. ठीक है, अभी क्या करना है, आपके पास दो ऑप्शन है, जो पिन को बोला है यहाँ पे, जिस पिन को यहाँ पे बोला है वन से कनेक्ट करने के लिए D1 को, D0 को, या D6 को वन से बोला है, D5 D7 को जीरो से बोला है, तो आप जीरो वाले को ग्राउंड से भी कनेक्ट कर सकते हो, एंड D6 वाले को जिसको वन को बोला है तो VCC से भी कनेक्ट कर सकते हो. और एल्स व्हाट यू कैन डू इज जो वन वाले बोले उसको यहाँ पे इनपुट पे कनेक्ट करो और इसको वन कर दो ऐसा. ठीक है, तो दैट इज ऑल्सो वन ऑप्शन. और जो जीरो से बोला हुआ है या ग्राउंड से बोला हुआ है इसको यहाँ पे कनेक्ट करो और उसको जीरो रहने दो. तो दोनों वे है, या तो आप वन से कनेक्ट करके यहाँ पे कनेक्ट करके उसको वन कर दो तो वीसीसी हो जाएगा और ये जीरो हो जाएगा, या ऐसा करो कि जो जो वन बोले हुए उसको वीसीसी पिन से कनेक्ट कर दो और जो जीरो बोले हुए उसको ग्राउंड पिन से कनेक्ट कर दो. ठीक है, तो अभी कैसे करेंगे, तो पहले देखो उसमें क्या बोला हुआ है, हम लोग D0 D1 D2 D3 देख लेते कहां पे है. तो D0 D1 D2 D3 यहां पे D0 फोर्थ पिन है, D1 थर्ड पिन है ऐसा. तो यहां पे हम लोग कनेक्शन देखते रहते हैं, तो D0 को किससे बोला है इसने, 1 से कनेक्ट करने के लिए बोला है, तो D0 को 1 से बोला हुआ है, तो D0 हमारा फोर्थ पिन है, तो वन से बोला है तो मैं इसको यहां से कनेक्ट कर देता हूं और इसको मैं वन कर देता हूं. बाद में क्या बोला हुआ है, और कौन सा बोला हुआ है, एक सेकेंड,
D6 को 1 से बोला हुआ है, D6 को 1, D6 को बोला है 1 से, D6 कौन सा पिन है? D6 13 पिन है, मतलब ऊपर से चौथा पिन, ऊपर से चौथा पिन मतलब, ऊपर से चौथा पिन मतलब ये। तो ये दोनों अभी 1 पे हो गए। उसके बाद 0 वाले देख लेते कौन से बोले हुए हैं, D5 एंड D7, D5 एंड D7 0 वाले बोले हुए। तो D5 कौन सा पिन है हमारा, D5 इज ऊपर से थर्ड, मतलब राइट साइड से थर्ड, क्योंकि हमारा यहाँ पे राइट साइड से थर्ड है ये, तो राइट साइड से इसमें करना है बिकॉज ये मल्टीप्लेक्सर का है, वो नॉट गेट का है थर्ड ये वाला। तो इसको क्या बोला है, 0 से बोला हुआ है, तो बगल वाला ये 0 रखता हूँ मैं, ठीक है। उसके बाद और कौन सा बोला हुआ है 0 से, D5 के अलावा D7, तो D7 के लिए कौन सा पिन है, D7 के लिए D5 का एक छोड़ के फिर ये जो है वो D7 है, एक सेकेंड है, एक छोड़ के D7 ये भी हो गया। उसके बाद ये हो गया, उसके बाद S0, S1, S2, S0, S1, S2, S0, S1, S2, तो सेलेक्ट लाइन ले लेंगे हम लोग। तो ये एस नॉट है, S1, S2, ठीक है, सेलेक्ट लाइन हो गई है, याद रखना सेलेक्ट लाइन है। ये मैंने 1 ऑलरेडी कर दिया लॉजिक 1, ये लॉजिक 0, ठीक है। अभी बाकी के जो है तो ये ए कॉम्प्लीमेंट है, तो D1 जो है वो ए है एंड D4 जो है वो ए है, ठीक है। सो D1 ए, D4 ए, D1 ए मतलब क्या, D1 कहाँ पे है, ये लेफ्ट साइड से थर्ड पिन, मतलब नीचे से थर्ड पिन, यहाँ पे लेफ्ट साइड होगा तो थर्ड पिन, D1 ए है, ए है मतलब क्या, तो इसको उठा के यहाँ पे दे दो, इस नॉट गेट को इनपुट को दे दो, क्योंकि फर्स्ट पिन उसका इनपुट है। एक सेकेंड है, ओके, विल डू डू वन थिंग, ये D1 है, इसको यहाँ कनेक्ट कर देने का, इसको यहाँ कनेक्ट कर देने का, ठीक है। अभी वो दोनों कनेक्ट हो गए आपस में D1। अभी दूसरा क्या है, D1 ए है, D4 भी ए है, D4 मतलब कौन सा बोले तो, D4 बोले तो यहां से सेकंड लास्ट, तो वो भी चला गया उसको, ठीक है। अभी क्या करना है, D4 बोले तो, ठीक है। अभी ये हो गया, अभी ये D4 हो गया, अभी कहाँ गया, ये ए वाले खत्म हो गए, D4 भी हो गया, अभी ए कॉम्प्लीमेंट वाले, तो D2 एंड D3 आर ए कॉम्प्लीमेंट, D2 एंड D3 आर ए कॉम्प्लीमेंट, D2 एंड D3 आर ए कॉम्प्लीमेंट। D2 एंड D3 फर्स्ट दो पिन जो है वो ए कॉम्प्लीमेंट है, वो ए कॉम्प्लीमेंट है, मतलब क्या हो गया, वो आउटपुट पे जाएगा,
ओके, वो इनपुट वाले हैं। एक कॉम्प्लीमेंट, एक सेकेंड है। अच्छा, ये आउटपुट है इसलिए यहाँ पे कनेक्ट हो गया। ओके, वो इनपुट को यहाँ से नहीं ले रहा था। तो यहाँ पे ए दे दिया मैंने इस पिन के ऊपर। ये जो थे पिन कौन से वाले, D1 D4 जो है वो इनपुट पे कनेक्ट हो गए, और बाद में उसके जो आउटपुट जो थे ए कॉम्प्लीमेंट, वो मैंने D3 D2 को दे दिया। D3 D2 फर्स्ट दो पिन है हमारे, कौन कौन से, D3 D2 वहाँ पे। तो इस वजह से सारे कनेक्शंस हो गए। अभी आउटपुट ले लेता हूँ और इनेबल कर देता हूँ मैं। तो फिफ्थ सिक्स्थ आउटपुट है, तो फिफ्थ सिक्स्थ, वेयर इज फिफ्थ एंड सिक्स्थ, फिफ्थ एंड सिक्स्थ इज आउटपुट। सो फिफ्थ इज मेन आउटपुट एंड सिक्स्थ इज सेवेंथ इज इनेबल। ठीक है, ये सब इम्प्लीमेंट हमने कर दिया है। ठीक है, अभी मैं क्या करता हूँ, इस किट को ऑन करता हूँ। अभी देखते हैं, बस वो लॉजिक वन वन कर दिया है मैंने यहाँ पे, ये लॉजिक जीरो है। ठीक है, अभी क्या करना है, तो ये जो है इसको इम्प्लीमेंट करना है। तो जब मैं बी सी डी 0 0 0 करूँगा, बी सी डी 0 0 0, तो क्या मिलेगा, एक सेकेंड ना, लेट मी चेक। ये 0 0 0 है, आउटपुट पे वन मिल रहा है। क्यों आउटपुट पे वन मिल रहा है, बिकॉज डी नॉट इज वन। 0 0 0 मतलब डी नॉट जाना चाहिए, तो डी नॉट वन है। अभी यहां मजा आएगा, देखो। अभी डी वन क्या है हमारा, ए है, तो मैं 0 0 1 करता हूँ। देखो 0 0 1 के सेलेक्ट लाइन मेरा यहाँ पे, देखो S2 S1 S0 से कनेक्टेड है। 0 0 1 पे ये 0 हो गया। क्यों 0 हो गया, क्योंकि ये हमारा ए है, ये हमारा ए है। अगर मैं इसको 1 करूंगा तो ये 1 हो जाएगा, देखो ये 1 हो गया। इसको 0 करूंगा तो ये 0 हो जाएगा। ये हमारा मेन आउटपुट है, ये कॉम्प्लीमेंट्री आउटपुट है। तो इसके वजह से जो मैं ए को दूंगा इनपुट, वो यहाँ पे आएगा। यहाँ पे डी वन पे ए कनेक्टेड है। ए को 0 दोगे तो आउटपुट पे 0 दिखेगा, ए को 1 दोगे तो आउटपुट पे 1 दिखेगा। अभी डी टू, डी टू पे क्या है, ए बार है। डी टू पे ए बार है मतलब क्या, डी टू मतलब 0 1 0। तो ए को मैंने 0 दिया हुआ है, इसलिए यहाँ पे 1 मिल रहा है। अगर इसको मैंने 1 किया तो ये 0 मिल गया। ठीक है, उसके बाद अगर एक और ले लेंगे, चलो डी सिक्स ले लेते हैं, या कोई भी ले लो आप, मतलब समझ में तो आ गया। डी सिक्स लेके देखते हैं। डी सिक्स पे 1 है, ठीक है, डी सिक्स पे 1 है, डी सिक्स पे 1 है। डी सिक्स पे 1 है मतलब डी सिक्स कहाँ पे हमारा, एक सेकेंड, यहाँ पे 6 करना पड़ेगा। तो ये डी सिक्स पे 1 है, मतलब इसको मैं 0 किया 1 किया उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो डी सिक्स पे 1 है, डायरेक्टली 1 आ रहा है वो। तो इस वजह से वर्क करता है। तो दिस इज मल्टीप्लेक्सर का एग्जाम्पल लेके हम लोगों ने उसको, ये जो एग्जाम्पल था वो हम लोगों ने इम्प्लीमेंट किया हुआ है। आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस। इफ समबडी इज हैविंग एनी डाउट दे कैन प्लीज आस्क। यहाँ पे आप डेटा शीट भी आपको डायरेक्टली मिल जाती है। सपोज एंड गेट का डेटा शीट चाहिए तो यहाँ पे दिख जाएगा आपको, बेस्ट है। सो व्हाट एवर डेटा शीट यू वांट टू सी, यू कैन सी फॉर दैट आईसी। सपोज यू वांट टू सी द डेटा शीट ऑफ अ पिन डायग्राम ऑफ से जस्ट प्रैक्टिकल विच वी हैव परफॉर्मड लाइक मल्टीप्लेक्सर, सो दैट इज अवेलेबल ओवर हेयर। ये डेटा शीट इज अवेलेबल, यहाँ पिन डायग्राम है उसका, और आगे डेटा शीट मतलब पूरा अवेलेबल है। सो दैट इज सो मच, इट्स वेरी गुड, इट्स वेरी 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 गुड प्लेटफॉर्म। यस्टरडे एट 11:30 व्हेन आई परफॉर्म दिस फ्रॉम लास्ट 1 मंथ,
I was searching for some platform because last year I did it did this on virtual lab. The thing was, in virtual lab there are some constraints, like directly you can implement 74151, but you can't implement this kind of example on virtual lab. So this, when I got, I started implementing, I got it. Later on I got to know that only the basic gates are available free, for other you have to purchase. So I click on that and the thing was 129 rupees. I thought it is nothing, you know, and even a student can purchase. If you want, you can purchase in group and you can implement if you want. कोई बड़ी चीज बता रहा हूँ क्या मैं? ये बहुत costly ऐसा कुछ लग रहा है आपको, या ये नहीं implement करना इस platform पे ऐसा कुछ लग रहा है क्या? How many of you will go to implement your practical on this platform? Please let me know. Reply in chat. I hope some of you will think to purchase. इस पे सर्किट को आप एसेस कर सकते हो. ये मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, ठीक है, और आप जो है उसको कॉपी करके आपके इधर रख लो. यस, सो वील फिनिश अप टू वील वाइंड अप दिस over here. So this is the end of multiplexer experiment. I hope you have understood this. Yes or no? Yes, sir. Very good. Okay, fine. So I will circulate the attendance and after that you can go.